i5 का CPU, 8 GB रैम, 256 GB की SSD, एक कैबिनेट, 400 वाट की पावर सप्लाई, कीबोर्ड प्लस माउस और एक मॉनिटर, सब टोटल सामान मात्र 11,000 रुपए में भैया हमसे लेके जा रहे हैं। तो भैया कैसे हो आप? सिस्टम आप हमसे पहली बार ले रहे हैं, पहली बार आ भाई चुके हो? सेकंड बार आया हूँ मैं यहाँ पर। अच्छा। फर्स्ट बार बढ़िया क्वालिटी का है और अच्छा चला है, इसलिए दोबारा आए हैं यहाँ पर। तो आप बाकी हमारे कस्टमर्स को भी रेकमेंड करना चाहोगे यहाँ शॉप में क्यों? आके रेट ले? हाँ, मैं यही रिकमेंड करूँगा कि मुझे यहाँ पे बहुत अच्छा सामान मिला है। और मैं अपने दोस्तों से जो भी भैया हैं, मैं उनसे ज़रूर कहूँगा कि आगे भी यहीं पर ही आएँ, और अच्छा मिलता है यहाँ पर सामान। तो ऐसे ही ट्रस्ट और क्वालिटी के लिए ही हम बेस्ट लैपटॉप सॉल्यूशंस जाने जाते हैं। तो एक बार आप हमारे शॉप पे जरूर आए, रेट लेके ट्राई करें और सिस्टम आपको आपके पसंद का मिलेगा और आपके सामने असेंबल किया जाएगा।